ही अतिशय आनंदाची गोष्ट आहे की सव्वीस अकराचा अपराधी तहवूर राणा याच्या एक्स्ट्रॅडिशन करता अमेरिकेने होकार दिलेला आहे मी माननीय प्रधानमंत्री मोदीजींचे आभार मानतो की त्यांनी अमेरिका प्रशासनाला याकरता तयार केलं कारण आपल्याला माहिती आहे मागच्या काळामध्ये आम्ही प्रयत्न करून ऑनलाईन साक्ष त्याची मिळवली त्यामुळे पाकिस्तानचा हात याच्यामध्ये आपण दाखवू शकलो पण त्यावेळी मात्र अमेरिकेने हे सांगितलं होतं की आमच्या प्रोटेक्शनमध्ये तो असल्यामुळे आम्ही त्याला देणार नाही मात्र तो भारताचा अपराधी आहे आणि त्यामुळे भारताच्या लीगल आणि ज्युडिशियल सिस्टीमला अपराधी म्हणून तो उपलब्ध झाला पाहिजे आणि त्याला सजा देता आली पाहिजे अशा प्रकारची आपली मागणी होती माननीय प्रधानमंत्री मोदयांनी ती रेटली आणि तहवूर राणाच्या प्रत्यार्पणाला या ठिकाणी जी मान्यता मिळालेली आहे मला असं वाटतं की आता फायनल जस्टिस सव्वीस अकराला ला आपल्याला या ठिकाणी मिळणार आहे तहवूर राणा जो छब्बीस गारा के मुंबई के हमलों का एक प्रकार से प्लॅनिंग का मास्टरमाइंड रहा है उसके एक्स्ट्राडिशन को अमेरिका ने मान्यता दी है मैं इसके लिए देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं पिछले समय हम लोगों ने पीछे लग के अमेरिका से परमिशन लेकर ऑनलाइन तवुर राणा की साक्ष की थी जिसके कारण इस मामले में जो पाकिस्तान का हाथ था वो दुनिया के सामने आया कोर्ट ने कन्विक्शन भी दिया लेकिन हम सभी भारतवासी चाहते थे कि भारत के खिलाफ साजिश करने वाले हम पर हमला करने वाले इस मास्टरमाइंड को भारत को सौंपा जाए जिसके ऊपर अमेरिका तैयार नहीं थी उनके प्रोटेक्शन में वो था लेकिन प्रधानमंत्री जी की पहल पर तहवूर राणा को एक्सीडिशन की परमिशन एक प्रकार से अमेरिका में अमेरिका के राष्ट्रपति श्री ट्रम्प इन्होंने दे दी है मुझे लगता है भारत के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण यह चीज है क्योंकि हमारे लीगल और जुडिशियल सिस्टम के माध्यम से हमारा अपराधी ये अपनी सजा पाए ये हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है मैं इस घटना को बहुत महत्वपूर्ण घटना मानता हूँ की ऑफिस होता जेब उप मुख्यमंत्री हो तो जाग करता होती बारमी है प्रत्येक गोष्टी चीज करू ना सग चल चाल है नीट है ना खटला मुंबई चल मुंबई के हिसाब से महाराष्ट्र की सुरक्षा को लाकर अरे भाई हमने कसाब को रख लिया तो ये कौन सी बड़ी बात है सर, बिल्कुल रख देंगे सर आरबीआई ने न्यू इंडिया को बैंक है उसके निकासी पर प्रतिबंध लगा दिया है मुंबई में भी कई शाखाएं वहाँ लोग रो रहे हैं इसको लेकर आप देखिए आरबीआई जब कोई बैंक खराब परफॉर्मेंस करती है जब उसके जो एसेट्स होते हैं वो डीप्लीट होते हैं तो आरबीआई इस प्रकार के प्रतिबंध तो लगाती है उस पर इंक्वायरी करती है डीप्लीट होने वाले एसेट्स को रोकने की कोशिश करती है अभी मेरे पास इसकी पूरी जानकारी नहीं है लेकिन इसकी जो प्राथमिक जानकारी है उसके आधार पर मैं कहना चाहता हूँ कि निश्चित रूप से आरबीआई ने जो कार्रवाई की है वो सोच समझ कर ही की होगी। शिवाजी होती है निश्चितपने मत्रपति शिवराय ज्या स्वराज्या स्थापना के लिए स्वराज्य केवल त्या काळापुरतं नाही तर अनंत काळाकरता राज्य कारभार कसा चालवला पाहिजे याचं मार्गदर्शक असणार आहे आणि म्हणूनच आमच्या युवा पिढीला त्याच्याशी जोडण्याकरता या पदयात्रेचं आयोजन करण्यात आलेलं आहे आणि मला विश्वास आहे की या माध्यमातनं छत्रपती शिवरायांच्या राज्यकारभाराचे जे वेगवेगळे अंग आहेत ते देखील आपल्याला या माध्यमातून पाहायला मिळतील चला धन्यवाद